बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करना सारे खैर फीसद ना हुसन। तो तुसा दे पे मोहम्मद इमरान मलाना यूट्यूब चैनल मोहम्मद इमरान मलाना यूट्यूब चैनल ते खुश आमदीद। जितने भी भरा मेरे व्यूवर, जितने भी मेरे पहले हैं या जेड़े बाद नवे आने पे उन्होंने बहुत दिल गहराइयों से खुश आमदीद, वेलकम वेलकम वेलकम। तो जनाब अज का व्लॉग ये है कि मैं अज थोड़े वास्ते ट्रैक्टर घेंदा हाँ, अलगाजी ट्रैक्टर 65 HP 2016 मॉडल। टायरां की कंडीशन, रंग रूंग सारा कुछ, छत बंपर लगे होया वो तक हुणे कंडीशन तक दिखा देने। तो इन्हां वीडियो दे जुलन तो पहले थोड़े अगू जी भी मेरी रिक्वेस्ट होंगी है वो मेरी रिक्वेस्ट है इंशाल्लाह दोस्त भी हवा मेरी बड़ी यानी कि मेरे वो करेंदे पैन, मैं को बड़ी सपोर्ट करेंदे पैन, उन्होंने शुक्रगुजार हाँ। तो मैं को सपोर्ट की रखो तो इवें जुलते हैं वीडियो की तरफ। ट्रैक्टर तो दिखाने ट्रैक्टर सोहना ट्रैक्टर है माशाल्लाह। जी नाजरीन, ये वे ट्रैक्टर तो नज़र आना भी पहले शुरुआत तक करो बंपर कि बंपर चंगा धक्के वाला है। ठीक है, अगू छत भी लगी हुई, छत दे चूण लगे हुए निज़ाम। तो ये शो बैटरी की गाल करो तो बैटरी यार ना अन करीब ख़त्म थी वधी है, या जरा ना ट्रैक्टर चलता है तो वल सलफ चवाइए रख दी। ये अंदर बोनट खोल के तो दिखाता पे अंदर की कंडीशन, ट्रैक्टर धोता वाश क्या नहीं थी होया इवें तो नज़र था पे भी ये माड़ा चंगा, लेकिन ये ट्रैक्टर वाश थे हुए 15 ने ट्रैक्टर पास है पिया। 15 ने ना ही गिनो तो 14.5 ने मालका का आखना है, ओनर का कहना है कि आखना है कि ये जरा ना 14.5 ने पास है ट्रैक्टर। ये अगले टायर ही वे, ये रिम ही वे दे गिनो, ये जरा ना पिछले गेयर हिस्से वाला ये सारा कोई निज़ाम तो दिखाता पे सिर्फ क्या है व्यूवरां को दिखावन वास्ते। ये माड़ी गार्ड दी शो, ये उतू छाती वे, ये टायर खड़न पिछले नज़र आते पे, ये अगले टायर ही वे, ये रिम दे गिनो साइड वाला, जितनी रैम की सफाई है तो आपको पता लग वैसी है। पिछली साइड है गिनो तो आपको हल तक टूपा तो या किडू हणी का रंग क्या नहीं निकला, लैंका गोडा कोई टुचिंग पुचिंग क्या नहीं। ट्रैक्टर बिल्कुल बेसाफ बिल्कुल साफ है पिया। लैंक दे ये टायर इडू नाल गोडा तक ये भी रेम साफ है, मैं डिठे गौर नाल, लेकिन ये टाइम नज़र मैं को मोबाइल नाल नहीं नज़र आता पिया, कैमरे नहीं दिखा सका। बाकी मजीद वल रिव्यू तुसा कर गिनो डैशबोर्ड का, ये डैशबोर्ड भी है, स्टेयरिंग सारा कोई निज़ाम बिल्कुल फिट। इंदा नंबर इंदे वास्ते नंबर ए बई साइड का टायर ही वे, तो इंदा नंबर मैं ही गल देना पे अपना, क्योंकि मेरे इलाके के खड़े मैं तो कोई इंदे जेड़ा भी बंदा मेरे नाल रबता करे सी मैं ट्रैक्टर ते घेंदे वजन को तैयार हाँ, तो आपको चेक करा सकदा। बाकी हिंदा यानी कि बैटरी वाला जो मसला है तो पहले दसेंदा पे, क्योंकि ट्रैक्टर खड़े काफ़ी अरसे का। ये चेसी पट्टी वे दे गिनो जैनवन टोटल ट्रैक्टर उरा पर इंशाल्लाह ट्रैक्टर कोई तब्दीली क्या नहीं, कोई मसला मसाइल क्या नहीं। तो ये नंबर तो मैं अपना दे देना, तुसा रबता करना हो तो कर सकते वे। लोकेशन इंदी व्याड़ी दी नाजरीन, अज का ट्रैक्टर आया, अज का व्लॉग तो किमें लगा, अज का काम कार या जो कोई मैं छोटी मोटी वीडियो बनाई है या जो कोई बनाई है ट्रैक्टर तो किमें लगा, या जरा ना हिंदी इन्फॉर्मेशन या कोई हिंदी गाल बात जी भी किमें लगी तो आकू तुसा मेरे को लाइक कमेंट करके लाजमी दसा है। तो नवे दोस्तों अगे रिक्वेस्ट है कि मेरे यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करें तो कमेंट्स वगैरह करके बेल आइकॉन घंटी लाजमी दसन, ताकि मेरे को पता लग सी कि मेरे नवे यार दोस्त आए, जितने भी फैमिली है जी भी फैमिली है यानी कि यूट्यूब ते फैमिली है बंदे वास्ते एक, उन्होंने अगे रिक्वेस्ट है कि मेरे कमेंट्स लाजमी करें सारा कुछ, और कमेंट्स ते शेयर ते फलाने धमकाने जो चीज़ है वीडियो मेरी को यार पर्सनैलिटी पूरी दो यार इंशाल्लाह। जितने भी भरा मेरे सपोर्ट चाहते ना मेरे को भी, जो मेरे को भी सपोर्ट कर, मैं कमेंट्स मैसेज करें, मैं इंशाल्लाह उनको बैक करे सा। इतनी गाली मोहम्मद इमरान मलाना को दो इजाज़त, तो अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नवी वीडियो।